मिठू चल लेगा तो भैया भी कहते हैं मेरी तबीयत खराब है। मिठू, हाँ हाँ, भूख लगी, भूख लगी क्या? तू भी बोलना, क्या चाहिए, क्या लेगा, क्या लोगे बाबू? हाँ हाँ हाँ, आओ हाँ अभी बिठाया था जब तक वापस खा दिया। आओ, काटी काटी करेगा नहीं, नो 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 नो। दिन बच्चे चुप, कथे बहुत तेज, हाँ बता। गुच्छा आ रहा भाई। मिठू हाँ क्या टाइम हुआ? मिठू क्या? 12:30 बजे दे दो इसे, वो चच्चे ने 12:30 बजे। इसकी फीड देखो।